वे असफलताओं के प्रति अधिक प्रतिरोधी बन जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे विश्वास का वास्तव में मानव मस्तिष्क पर एक रासायनिक प्रभाव होता है। हिल ने इस क्षमता को उन कई पुरुषों में पहचाना जिनकी उन्होंने जांच की। उदाहरण के लिए हेनरी फोर्ड का उपहास किया गया था जब उन्होंने घोषणा की कि वह एक ऐसा इंजन बनाएंगे जिसे कोई भी संभव नहीं मानता था। सभी इंजीनियरों ने घोषणा की कि यह एक सपना था, लेकिन उन्होंने एक ऐसी कहावत दोहराई जो बाइबल से ही आई हो सकती थी। यदि आप सोचते हैं कि आप कर सकते हैं या सोचते हैं कि आप नहीं कर सकते, तो किसी न किसी रूप में आप सही हैं। फोर्ड ने इतनी